और भाई सब बढ़िया? बढ़िया भाई। हाँ, रोड में दिक्कत तो नहीं? हाँ भाई। घर परिवार में सब बढ़िया? बढ़िया भाई। अरे यार सामान मिल गया। भूपी, अरे रहने दे यार ना मैं कर देता हूँ यार। अरे रहने दे। हाँ भैया क्या हो गया? क्या घूर रहा है? कुछ नहीं बस ऐसे ही। दोबारा घूर रहा है? अरे यार मेरी बस की नहीं है यार, इनको घर पे कोई काम नहीं है, मुंह उठा के आ जाते हैं। भाई तेरे घर पे कोई है? मालिक मैं हूँ भाई, ज्यादा मत बोल, पानी भर के ला। ये बोलने के लिए बुलाया था। यार तेरी की इज्जत है यार, तेरे नौकर बेड़ा बोल रहे हैं इतने। कोई ना। ये लो पानी। दोबारा घूर रहा है? अरे यार मेरी बस की नहीं है, हर दूसरे तीसरे दिन ये मुंह उठा के आ जाते हैं। मैं चला काम छोड़ के। मार साले में।